لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، باعث الأنبياء والمرسلين، والصلاة والسلام والتحية والإكرام على البشير النذير السراج المنير سيدنا ونبينا وشفيعنا إن شاء الله أبي القاسم محمد. اللهم صل عليه وعلى أهل بيته مظاهر جلالك وجمالك، واللعن على أعدائهم الشاكين فيهم المنحرفين عنهم أجمعين. أما بعد، صدق الله تعالى حيث يقول وهو أصدق الصادقين وقوله الحق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. صلوات بر محمد وآل محمد. أحبان إيمان، قو أنفسكم، بچاؤ اپنے کو، وأهليكم اور اپنے والوں کو، اپنے اہل و عیال کو، جہنم کی اس آگ سے جس کا ایندھن انسان ہے اور پتھر ہے. تو یہ بات طے ہو گئی قرآن کی روح سے کہ ہمارا تنہا نمازی روزے دار ہونا کافی نہیں ہے، جب تک کہ ہم اپنے ساتھ ساتھ اپنے اہل و عیال کی نجات کی فکر نہ کریں، اپنے گھر والوں کی نجات کی فکر چوں تک ہے. اور آگے بڑھ گئے، پیش نماز ہو گئے، ہماری حیثیت بڑھ جائے گی. امام جمعہ ہو گئے، ہماری ذمہ داری بڑھ جائے گی. نبی ہو گئے تو جتنے علاقے تک کے لیے مبعوث کیے گئے ہیں اتنی ذمہ داری ہے. رحمت للعالمین ہو گئے تو ساری کائنات کی نجات کی ذمہ داری آپ کی ہے. آپ رحمت للعالمین کے جانشین ہیں تو اب چاہے جو ہو آپ کو برداشت کرنا پڑے گا، آپ کو ان کی نجات کی فکر کرنی پڑے گی. اور اسی بنا پر یہ حدیث روز نقل کی جا رہی ہے کہ پیغمبر نے فرمایا، انا وعلی ابوا هذه الامه، ہم اور علی اس امت کے باپ ہیں. تو جب علی امت کے باپ ہیں تو ایسا تو نہیں ہے کہ علی کے بعد امت یتیم ہو گئی ہے. تو اب جو امام وقت ہے وہ امت کا باپ ہے. تو امیر المومنین اپنے زمانے میں امت کے باپ ہیں، امام حسن علیہ السلام اپنے زمانے میں امت کے باپ ہیں، حضرت سید الشہداء سلام اللہ علیہ اپنے زمانے میں، ہر امام اپنے زمانے میں امت کا باپ ہے. یہ میں نے پوچھا تھا کہ دونوں مائک کی ایک جیسی آواز ہے کہ نہیں ہے، تو امیر کہنے لگے ہاں. تو بہرحال ایک سے پڑھتا ہوں کل کی طرح سے، صلوات بر محمد و آل محمد. ہاں، بلکہ اس کی ضرورت نہیں ہے وہ بلا وجہ ادھر ادھر، کم از کم یہ پتا رہنا کہ ہم کو ایک پر ہی جو ہے وہ فوکس کرنا، تو اپنا اسی طرف رہے ہم. ایک اور صلوات بر محمد و آل محمد. تو حضرت سید الشہداء امام حسین علیہ السلام امت کے باپ ہیں، اور اسی بنیاد پر ان کے لیے ضروری ہے اور لازم ہے کہ جو بھی مصیبت برداشت کرنا پڑے وہ برداشت کریں، مگر دین کو یزید کے چنگل سے بچا کے جائیں. اور یہی سبب ہے کہ امام نے سب جانتے ہوئے یزید کی بیعت سے انکار کیا تاکہ دین کو محفوظ کیا جا سکے، اسلام کو محفوظ کیا جا سکے. یہ الحمدللہ پانچ مجلسوں میں یہ گفتگو ہوئی. میں نے کل کہا تھا کہ اب اس عنوان کی آخری مجلس، تو واقعی آخری تھی، اب آج سے مناسبتیں شروع ہوں گی، لیکن اسی سے مربوط کرتے ہوئے آج کی جو مناسبت، بہرحال شہادت تو سب کی عاشور کے دن ہوئی ہے، لیکن ہم لوگوں نے بزرگوں سے چلا آ رہا ہے کہ الگ الگ دن الگ الگ شہداء سے
منسوب کر رکھا ہے تو آج کا دن جناب زینب سلام اللہ علیہا کے فرزندوں سے منسوب ہے تو اسی مناسبت کو دیکھتے ہوئے پہلے کچھ ماں کا ذکر ہو جائے اس کے بعد بیٹوں کا تذکرہ ہو صلوات بر محمد و آل محمد تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ امام حسین نے باپ ہونے کا حق ادا کیا اور کربلا میں ہر مصیبت برداشت کرنے کے لیے تیار ہو گئے کاہے کے لیے تاکہ دین بچ جائے تاکہ مذہب بچ جائے تاکہ یزید کے چنگل سے اسلام نکل سکے لیکن یہ جو لیکن ہے آج وہ یہ کیا امام حسین علیہ السلام کی قربانی کربلا میں اگر حضرت زینب سلام اللہ علیہا نہ ہوتی تو آج جو قربانی کا اثر ہے وہ امام کی قربانی کا اثر رہتا سوال یہ ہے امام نے قربانی دی دین کو بچانے کے لیے زینب نے امام کی قربانی کو بچایا ہے دونوں میں بنیادی فرق یہ ہے کہ امام نے دین بچایا اور زینب نے حسین کی قربانی کو بچایا اور ظاہر سی بات ہے کہ اگر قربانی نہ بچتی تو نتیجتاً دین بھی نہ ہوتا یعنی آج ہمارے پاس یہ جو اسلام ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ امام کی قربانی کی بنیاد پر ہے لیکن اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے کہ یہ امام کی قربانی جو ہم تک بچ کے آئی ہے وہ زینب سلام اللہ اسی لیے دیکھئے جناب زینب کے جو القاب ہیں جناب زینب کے جو نام ہے وہ صدیقہ صغرا ہے ثانیہ زہرا ہے اس میں ایک جناب زینب کے القاب میں سے ایک لقب ہے عقیلہ بنی ہاشم اب یہاں سے میں شروع کرتا ہوں کیا عقیلہ بنی ہاشم یا عقیلۃ القریش دونوں کہا جاتا ہے بنی ہاشم کی سب سے عقلمند خاتون قریش کی سب سے عقلمند خاتون یہاں تک تو اس پر بات لاسٹ میں آئے گی میرے خیال میں پونے نو نو کے آس پاس ایک حدیث آج جناب زینب کے متعلق میں اس پر گفتگو کرنا چاہتا ہوں 30-35-40 منٹ جو اللہ توفیق دے دے آپ نے بھی سنا ہوگا امام زین العابدین علیہ السلام کا ایک فقرہ ہے جناب زینب سے متعلق اور فقرے کی ساخت سے ایسا لگتا ہے کہ جیسے جناب زینب علیہ السلام تقریر کر رہی ہوں یا کچھ بول رہی ہوں کہ اچانک امام سجاد نے روکا یہ جملہ بتا رہا ہے فرماتے ہیں یا امت اسکتی پھپی آپ خاموش ہو جائیے تو اس کا کیا مطلب ہوا آپ خاموش ہو جائیے کا مطلب کیا ہوا یعنی کچھ بول رہی تبھی تو کہا خاموش ہو جائیے تو پہلے لمحے میں ہم سمجھے کہ بھئی امام ہے خود کچھ کہنا چاہتے ہوں گے اس لیے خاموش کروایا یہاں تک کوئی مسئلہ نہیں ہے بات سمجھ میں نہیں آتی اگلے فقرے کی یا امت اسکتی پھپی اممہ آپ خاموش ہو جائیے یہاں تک کوئی مسئلہ نہیں ہے کہ خود امام کچھ کہنا چاہتے ہیں اس پر گفتگو ہونی ہے کہ کیا یہ ممکن ہے فَأَنْتِ اور یہ سارے مقاتل نے لکھا ہے فَأَنْتِ بِحَمْدِ اللَّهِ عَالِمَةٌ غَيْرْ مُعَلَّمَةٌ اور آپ تو الحمدللہ بغیر پڑھائی ہوئی عالمہ ہیں یہ جملہ کوئی نیا میں نے کہا سنتے رہے ہیں نا اور سارے ارباب مقاتل نے لکھا ہے کو کہ امام نے فرمایا پھپی اممہ آپ خاموش ہو جائیے اور آپ تو الحمدللہ بغیر اب آپ سے میں سوال کرتا ہوں یہ حدیث آپ کی سمجھ میں آتی ہے یہ فقرہ آپ کی سمجھ میں آتا ہے عباس دنیا میں کوئی آدمی بغیر پڑھے What's your name? نور بولو دنیا میں کوئی بغیر اسکول گئے بغیر کالج گئے بغیر پڑھے عالم ہو سکتا ہے
एजुकेटेड कहा जा सकता है? आप बताइए, नहीं ना। फिर इमाम ने क्या फरमाया है? अंत बिहम्दिल्लाह, रूट समझ में आ गया ना इस वक्त की मजलिस का, कि इमाम ने फरमाया आप बगैर पढ़ाई हुई आलिमा हैं। और आलिया कहती है, सारा मजमा इस पर मुत्तफिक है कि कोई बगैर पढ़े आलिम या आलिमा नहीं हो सकता। जब नहीं हो सकता तो इमाम ने क्यों फरमाया? ठीक, एक जवाब इसका यह है, सलवात पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, एक जवाब इसका यह है, के आपकी बात सही है, अगर हम आपकी बात मान लें कि कोई बगैर पढ़े आलिम नहीं हो सकता, आलिमा नहीं हो सकती, तो हजरत अली आलिम हैं कि नहीं है? इमाम हुसैन सलामुल्लाह अलैह आलिम हैं कि नहीं है? हजरत अली से बढ़िया कोई लिटरेचर का जानने वाला है, अदब का? नहजुल बलागा हम लोगों को अरबी लिटरेचर के तौर पर पढ़ाई जाती है, वो कौन सी यूनिवर्सिटी है जिसमें लैंग्वेज में मौलाए कायनात ने पीएचडी की है? हजरत अली अलैहिस्सलाम के उस्ताद का नाम बताइए, किससे पढ़ा था इमाम ने अरबी लैंग्वेज? आप अब्बास भाई, जनाब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने किससे जो है वो तालीम हासिल की थी, उस्ताद का नाम बताइए? किसी से नहीं। इसका मतलब क्या हुआ? तो अब मेरा जवाब है, आप सबने तो फरमा दिया ना बगैर पढ़े कोई आलिम नहीं हो सकता, आलिमा नहीं हो सकती। मैं कहता हूं कि पढ़ के कोई आलिम नहीं हो सकता, बगैर पढ़े ये भी। सलावत पर मोहम्मद वाल, सुनिए मोहसिन साहब, तवज्जो है ना सर? अब कहा बात आई कि मैं क्या अर्ज कर रहा हूं कि पढ़ के कोई आलिम नहीं हो सकता, मगर बगैर पढ़े बिल्कुल मुमकिन है। अरे ये कहां से? मैंने कहा कुरान ने दो तरह के आदमी बताए हैं, कुरान ने दो तरह के आदमी बताए हैं। नंबर एक, वल्लाहु अखरजकुम मिन बुतून उम्मातिकुम ला तअलमून शैआ, अल्लाह ने तुमको तुम्हारी माओ के शिकम से ऐसा निकाला है कि तुम कुछ नहीं जानते थे, यानी बोलिए जाहिल थे। एक किस्म इंसानों की ये हो गई। दूसरी किस्म अर्रहमान, उसके बाद क्या है? अल्लमल कुरान, उसके बाद क्या है? खलकल इंसान, खलकल इंसान पहले नहीं है, जिसने पहले तालीम दी उसके बाद खल्क किया। तो दो तरह के लोग हो गए, नहीं हो गए? एक वो जो जाहिल पैदा होते हैं यहां आके सीखते हैं, एक वो जो उधर से इल्म लेके आते हैं, और अगर उधर से इल्म लेके ना आते होते तो पैगंबर की आगोश में आते ही कोई कुरान नहीं पढ़ सकता, कोई जबूर नहीं पढ़ सकता, कोई तौरात की तिलावत नहीं कर सकता। तो तय हो गया ना, दो तरह के लोग हैं, एक वो जो आलिम पैदा होते हैं, एक वो जो जाहिल पैदा होते हैं, धीरे धीरे पढ़ते हैं और आलिम होते हैं। ठीक, जो आलिम पैदा होते हैं वो तो आलिम हैं, लेकिन जो जाहिल पैदा होते हैं वो कब आलिम होंगे नूरुल भाई? जब पढ़ेंगे तब ना। क्या पढ़ के आलिम हो जाएगा? मिसाल दे देता हूं, सोहेल भाई तुम्हारा बेटा कितना बड़ा है? बेटी कितनी बड़ी है माशाल्लाह, 10 साल की। ठीक, गए इन्होंने कहा साहब ये मेरी बच्ची है माशाल्लाह जो है वो देखिए अच्छा खासा कुरान जो है वो इनको याद है। मैंने कहा सुनाइए बेटा, आयतुल कुर्सी सुना दिया। मैंने कहा सूरह यासीन सुनाइए बेटा, सुना दिया। मैंने कहा वो फला सूरह कुल वल्ला सुनाइए, सुना दिया। इन्ना अंजलना सुनाइए, सुना दिया। वो जोड़ वोड़ करके आधा आधा पारे के करीब सुना दिया। मैंने कहा भाई सोहेल मियाँ माशाल्लाह मुबारक हो, आपकी बेटी हाफिजा हो गई। हो गई क्यों? अच्छा खासा तो कुरान सुनाया है। जवाब इनका क्या है मौलाना? दो चार सूरे याद करने के बाद कोई हाफिज नहीं होता। हमने कब हाफिज होगा? कि जब पूरा कुरान याद हो जाए। यही तो यहां भी आएगा, हम जाहिल पैदा हुए, जितना सीखते जाएंगे उतनी जहालत दूर होगी। आलिम उस वक्त तक नहीं हो सकते जब तक जहालत खत्म।
ختم نہ ہو جائے, صلوات پر محمد و آل محمد. ہو گئی نا بات. جتنا ہم پڑھتے جائیں گے عالم ہوں گے یا جہالت کم ہوگی, جتنا پڑھتے جائیں گے اتنی. بھائی ہماری آدھی اوقات کچھ نہیں چھوڑی ہے. ہم جن کو عالم کہتے ہیں, حضرت آیت اللہ العظمی سیستانی حفظہ اللہ دامہ ذلہ العلی, سن 2000 کی بات ہے, پہلی بار جب کربلا مولا گئے تو یہ قافلے والے, وقت مل گیا. اچھا اس وقت آسان بھی تھا, صدام کا زمانہ تھا, آغا کے پاس چلے گئے. تو ہمارے ساتھ 10-20 لوگ اور بھی تھے قافلے والے. آغا نے فرمایا کہ بھائی اس میں کوئی فارسی جانتا ہے ترجمہ کرو. یہ کون کہہ رہا ہے؟ آغا جو عالم ہے اور اپنے مقلد سے بات نہیں کر سکتے. کچھ سمجھ میں آیا؟ جن کو ہم عالم کہتے ہیں وہ اپنے مقلد سے بولیے بات نہیں کر سکتے. سب کیسے عالم ہیں؟ جواب صاحب یہ عربی کے عالم ہیں, یہ دینیات کے عالم ہیں, یہ اصول کے عالم ہیں, یہ فقہ کے عالم ہیں. ان کو ہندی نہیں آتی, ان کو سنسکرت نہیں آتی, ان کو کنڑ نہیں آتی, ان کو گجراتی نہیں آتی, ان کو بنگلہ نہیں آتی. آدمی چار زبان جانتا ہے, 4000 نہیں جانتا. یہ ہے ان لوگوں کی حیثیت جو جاہل پیدا ہوتے ہیں, دھیرے دھیرے سیکھتے ہیں, لیکن جو علم وہاں سے لے کے آتے ہیں ان کا فرق معلوم ہے. وہ بھی اتفاق سے یہی انڈیا کا کیس ہے, انڈیا کا نہیں ہندوستان کا کیس ہے. امام کے زمانے کا ہندوستانی حکیم صاحب پہنچے امام کی بارگاہ میں بیٹھے, امام نے ان سے ہندوستانی زبان میں, اب جو بھی زبان رہی اس وقت کی, سندھی تھی, پنجابی تھی, گجراتی تھی, نہیں معلوم کیا تھی, امام نے ان سے ہندوستانی زبان میں گفتگو شروع کر دی. حکیم صاحب چلے گئے. اب جو آدمی امام کے پاس بیٹھا تھا, ارے مولا آپ اس سے ہندوستانی زبان میں بات کر رہے تھے, کیا سمجھائیں امام؟ بولیے. امام نے کچھ نہیں کہا, ایک کنکری اٹھائی, واقعہ مشہور ہے نا, ایک کنکری اٹھائی, دہنے اقدس میں رکھی, کہا اس کو رکھ لو. اس کے بعد کیا ہوا کوئی بتا سکتا ہے؟ ہاں 70 زبانیں, ایک کنکری سے 70 زبانیں بولنے لگا. اب سمجھ میں آیا کیا ڈفرنس ہے؟ جو ادھر سے علم لے کے آتے ہیں وہ کیا ہیں, جو یہاں آ کے پڑھتے ہیں وہ کیا ہیں. یہ طے ہو گیا نا, دو طرح کے لوگ ہو گئے. اب سوال یہ ہے, دیکھیے میں کہوں گا تو آپ کو برا لگ جائے گا, لہذا آپ ہی بتائیے. دینیات کا سوال, اللہ بولو بولو, اللہ, امام, بار, امام, بارہ, معصوم, 14 نا, 13 ہو سکتے ہیں, اور 15 کیا کہتے ہیں؟ 14 کے بعد کیا ہوگا؟ 15, امام 15 ہو سکتے ہیں؟ نہیں نا. بتا سکتے ہو بیٹا وہ جو 14 امام ہیں وہ معصوم ہیں, ان میں کم یا زیادہ ہو سکتا ہے؟ طے ہو گئی نا بات. وہ لوگ جو ادھر سے علم لے کے آئے ہیں ان کی تعداد کتنی ہے؟ 14 نا, 14. جناب زینب کا نام اس میں ہے کہ نہیں ہے؟ آپ بولیے, نہیں ہے نا. اگر اس 14 میں ہوتے کوئی میٹر نہیں تھا, ادھر سے علم لے کر کے آئے ہیں. جناب زینب کا شمار ان 14 میں ہے نہیں. جب ان 14 میں نہیں ہے تب کیسے امام نے فرمایا پھوپھی اما آپ بغیر پڑھائی ہوئی عالمہ ہے, صلوات در محمد. بات آ گئی نا, پورا روٹ اعتراض سمجھ میں آ گیا نہیں آ گیا؟ امام نے کیوں کہا؟ اس کا ایک جواب تو بڑا آسان ہے, کیا؟ حدیث ضعیف ہے, سب سے بڑھیا کام ہے. جب سمجھ میں نہ آئے تو سب سے آسان کام ہے روایت ضعیف ہے. لیکن کیا اتنی آسانی سے ہم ہر حدیث اور روایت کو کہہ سکتے ہیں ضعیف ہے ہماری سمجھ میں نہ آئے؟ کیا ہماری سمجھ میں نہ آنا یہ اس بات کی علامت ہے, گارنٹی ہے کہ یہ روایت ضعیف ہے؟ پتہ نہیں کتنی حدیثیں ہیں جو ہماری سمجھ میں نہیں آ رہی ہیں, پتہ نہیں کتنی حدیثیں ہیں جو آج سے 200 سال پہلے لوگوں کی سمجھ میں نہیں آ رہی تھی, آج آ جائے گی. مثلا
मौलाए कायनात ने फरमाया मैं चाहूं तो पानी से बोलिए रोशनी पैदा कर दूं। आज से 200 साल पहले जब तक बिजली की इजाद नहीं हुई थी यह हदीस पब्लिक की समझ में आती कि साहब पानी से कैसे रोशनी हो सकती है। लेकिन आज हाई स्कूल के लड़के से पूछिए कि मौला ने फरमाया कि मैं पानी से रोशनी पैदा कर सकता हूं, हो सकता है नहीं हो सकता? हो रहा है ना? तो इसका मतलब यह है कि समझ में ना आना हदीस के ज़ईफ होने की अलामत थोड़ी है। सलावत दर मोहम्मद व आले मोहम्मद। देखिए वाकई अब आज शबे जुमा भी है, 5 मुहर्रम भी है, तो आदमी घर से तो निकलेगा जितना कस के बैठ सकते हैं। वाकई दोबारा अमीर भाई को ना चीखना पड़े, हम लोग कस के आके बैठ जाएं ताकि पीछे जगह मजीद हो जाए इंशाल्लाह। सलवात पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए ताकि सवाब भी मिलता रहे, है ना? समझ में आई कि हमारी अकल में अच्छा एक हदीस भी है खिसाल शेख सदूक में, जनाब शेख सदूक ने इमाम से नकल किया है इन हदीसना साबुन मुस्तसअबुन ला यहतमिलहु इल्ला मलकुन मुकर्रब औ नबीयुन मुरसल औ अब्दुन मुमिनुन इम्तहनहु अल्लाह कल्बहु बिल ईमान। हमारी हदीसें सख्त हैं, सख्तर है, इसको कोई झेल नहीं सकता, तहम्मुल नहीं कर सकता, सिवाय नंबर एक मलके मुकर्रब या नबी मुरसल या वो बंदे मोमिन जिसके ईमान का इम्तिहान लिया जा चुका हो। अब अगर हमारी समझ में कोई हदीस नहीं आती तो पहले ये तय हो कि आप नबी थे जो नहीं समझे, आप मलक थे जो नहीं समझे, आप वो बंदे मोमिन है जिसके इम्तिहान लिया जा चुका है ईमान का। लिहाजा आसानी से न समझ में आने वाली हदीस का हम क्या करें, इनकार करने का ना इनकार नहीं करना चाहिए। हो सकता है जो वो कोई बिजली वाली हदीस की तरह आज समझ में नहीं आ रही है तो कल हो जाए, तब क्या करें? अक्ल में आ नहीं रही है, इनकार कर नहीं सकते तो जाए कहां? इसके लिए अल्लामा हिल्ली ने एक बहुत बढ़िया बात कही है, इसलिए कि उनको भी पता था ना आप भाई हमसे ज्यादा उन्होंने तो 110 जल्दी हदीस की लिख डाली, तो उनको तो पता हदीसें कैसी कैसी किस टाइप की हैं। अल्लामा मजलिसी आई एम सॉरी अल्लामा हिल्ली ने जो वो राह निकाली है कि अगर तुम्हारी समझ में हदीस ना आए, अच्छा देखिए एक बात और कह दे, इससे इनकार नहीं है कि हदीसें गढ़ी गई हैं, हमारे यहां भी बल्कि जितने फिरते हैं इस्लाम के सबके यहां आपको गड़बड़ मिलेगी, हदीसें ज़ईफ हैं गढ़ी हुई हैं, इससे इनकार नहीं कर सकते। लेकिन अगर सब कुछ दुरुस्त है, रावी परफेक्ट है, सिलसिले सनद ठीक है, बस एक गड़बड़ है कि हमारी समझ में नहीं आ रही है, क्या इस बुनियाद पे हम कह सकते हैं रिवायत ज़ईफ है? फिर कहां जाए, क्या करें? अकल कहती है जो चीज समझ में नहीं आती उसको मानना नहीं चाहिए, यह मान सकते हैं? कुछ भेजे भी नहीं आ रही बात। अल्लामा हिल्ली बढ़िया बात कही, फरमाते इन अशकल अलैक शैउन ज़ुर्हु फी बुक़अतिल इम्कान, अगर तुम्हारे लिए कोई चीज मुश्किल हो जाए समझना अहादीस अहले बैत में, तो ज़ुर्हु फी बुक़अतिल इम्कान, उसको मेबी के झोले में डाल के चुप हो जाओ कि अभी अकल हमारी महदूद है, धीरे धीरे जैसे अकल तरक्की करेगी हम हदीसें समझेंगे। बल्कि बाज रिवायत में यह है भी कि बाज हदीसें हमारी वो हैं जिनको समझने वाले पैदा होंगे। तो एक तरीका तो यह है कि ज्यादा चीखो चिल्लाओ मत, यह कह के चुप हो जाओ कि भाई वो अकल कुल हैं, हमारी अकल महदूद है, हम समझ नहीं पा रहे हैं। एक तरीका तो यह है, और दूसरा तरीका यह है कि अच्छी सी सलवात के बाद 20 मिनट मुझको और सुन लीजिए, सलवात बर मोहम्मद व आले मोहम्मद।
दूसरा तरीका यह है। हाँ 20 मिनट कभी कभी तो बड़ा अच्छा लगता है जब कहते हैं कि मौलाना 9:15 पे उतर जाइएगा। कभी कभी जब उलझता है आदमी कि आगे टाइम लिमिट बनी हुई है पता नहीं, तो वो उलझन होती है यहां छोड़ें कि वहां छोड़ें। आज उस प्रॉब्लम में हैं हम, लेकिन अल्लाह करीम है, सलावत बर मोहम्मद व आले मोहम्मद। तो एक तरीका तो यह है कि चुप, अभी समझ में नहीं आ रहा है, हो सकता है कल कोई अल्लाह का बंदा ऐसा हो कि जो इसका मतलब निकाल ले और हमारी समझ में आ जाए। एक तरीका यह है कि 2-3 छोटे छोटे मुकदमे हमसे सुनिए, मगर पहले मैं कह दूं कि ये अकली घोड़े हैं, किसी किताब की बात नहीं है। कोई जरूरी नहीं है कि मैं जो अर्ज करने जा रहा हूं वही 100% करेक्ट है, ये बात पहले मैं कह दूं। समझ में, मेरी समझ में ये बात आई है, शायद ये मतलब हो, आपको भी समझ में आ जाए अल्हम्दुलिल्लाह। नहीं समझ में आती है, पहला वाला ऑप्शन खुला हुआ है। अब 2-3 छोटे छोटे मुकदमे, सलवात दर मोहम्मद वाले मोहम्मद, जल्दी जल्दी। मखलूकात, यहां से अगर कोई आदमी ऊंघा या सोया या फोन पर बात की या जहन इधर उधर गया और बाद में कहे मौलाना ने क्या पढ़ा, तो अब हमारी जिम्मेदारी जवाब देने की नहीं है। निहायत तवज्जो के साथ, मखलूकात की 2 किस्में हैं। एक मखलूक वो है जो सिस्टम की बुनियाद पर वजूद में आती है, ठीक समझ रहे हैं बात ना। एक मखलूक वो है जो इरादे इलाही की बुनियाद पर वजूद में आती है। तो 2 तरह की मखलूक हुई ना, क्या? एक वो जो सिस्टम की बुनियाद पर आती है, एक वो जो इरादे इलाही की बुनियाद पर वजूद में आती है। जो चीज सिस्टम की बुनियाद पर वजूद में आएगी उसके यहां तरक्की आहिस्ता आहिस्ता है, जो चीज इरादे इलाही की बुनियाद पर वजूद में आती है वो पैदा ही होती है कमाल पर, उसके लिए कोई टाइम नहीं है। खल्ली को जानते हैं आप? नहीं जानते? वो बॉक्सर है क्या है, है ना? जिस दिन खल्ली पैदा हुआ था क्या उसका सर इतना ही मजबूत था? एक बच्चा यूं पकड़ के दबा लेता पक से फट जाता। लेकिन आज खल्ली ईंटें मार दीजिए उसके सर के ऊपर। ये कौन है? ये सिस्टम की बुनियाद पर पैदा होते ही इस तरह नहीं। वो छोड़िए आप, मैं आपको, एक नवाब साहब थे, और तवज्जो सुनिएगा, एक नवाब साहब थे, वो तशरीफ ले गए। ये पता नहीं सही है गलत है, सच है झूठ है, किस्सा बचपन में सुन रखा है, लेकिन बात को पहुंचाने के लिए मिसाल के तौर पर ठीक है। नवाब साहब गए जंगल शिकार करने के लिए, एक शेरनी के यहाँ विलादत हुई थी, वो बच्चा छोटा सा था शेर का, वो उसको उठा लाए और वो दूध वूध पिलाया, वो चलने फिरने के लायक, वो ऐसा मानूस हो गया नवाब साहब से कि नवाब साहब के साथ साथ चलता था। 1-2 साल गुजर गए, जवान शेर हो गया वो, और ऐसा मानूस था कि नवाब साहब के तलवे चाटता था। एक दिन कहीं उनको ठेस लगी थी, खून रिस रहा था, और वो शेर अब तो जवान हो गया ना, वो उनके जो है वो उस जख्म को चाट रहा था। पहली मर्तबा जिंदगी में खून का मजा मिला, उसने जबान थोड़ा और तेज चलाई, नवाब साहब को दर्द का एहसास हुआ, उन्होंने पैर खींच लिया। जैसे ही पैर खींचा शेर गुर्राया, नवाब साहब समझ गए कि भैया अब खून लग गया इसके मुंह, अब ठीक नहीं है। इन्होंने साहब जो है वो रिवाल्वर मंगवाई, पेशानी पे रख के उसके शूट कर दिया, शेर मर गया। मैंने कहा साहब क्यों मार दिया आपने? कब खतरनाक हो गया था, खा जाता मुझी को। मैंने कहा जब मारना था तो लाए क्यों थे? उनका जवाब क्या होगा? कहा जब लाए थे तब खतरनाक नहीं था, तब तो बच्चा था। ये कौन सा शेर है जो सिस्टम की बुनियाद पर वजूद में आया है? पैदा होते ही इसके अंदर फाड़ खाने की सलाहियत नहीं है। अब आइए तारीख में चलिए, कालीन के ऊपर शेर बना हुआ है, बादशाह वक्त इमाम को बेइज्जत करना चाहता है, भाई एक इशारा इमाम ने किया, क्या देखते हो? और वो शेर वजूद में आया, जैसे ही वजूद में आया सारे जादूगरों को निगल गया। ये कौन सा शेर है? इरादे इलाही की बुनियाद पर, सलावत बर मोहम्मद व आले मोहम्मद। समझ में आ गया ना?
अब चलिए आप, मेरा जो फैजाबाद तो मेरा गांव नहीं है, वो तो वहां सर्विस बेस रहते, जो मेरा गांव है तो वहां अब कोई नहीं रहता है, दूसरे गांव में लोग मुंतकिल हो गए हैं। लेकिन ये कभी मकान वकान है और रमजान में 21 रमजान को ताबूत वाबूत या आम के जमानों में छोटा सा बाग चले जाते हैं। तो एक साल मेरे वालिद मरहूम कहने लगे, भाई ये पुरानी दीवारें हैं, कच्चा मकान है, कहीं अगर जो है वो मातम वातम करने में ये ढह गया तो बड़ी बेआबरूई हो जाएगी, कोई रहना तो है नहीं, इसको सब गिरा करके बाउंड्री करके एक कमरा बना लो जो है वो 21 रमज़ान के लिए। तो अब वो साहब, ये चौड़ी चौड़ी कच्ची दीवारें थी पुराने ज़माने की, तो ये कौम हमारे यहाँ होती है उस सांप वगैरह पकड़ती है, उन्हीं से साहब ठेका हो गया कि सारा मकान गिरा करके और बुनियाद वगैरह तक खोद करके आप दे दीजिए। मैं साहब जुमेराती आदमी फैज़ाबाद से चला, वहाँ पहुँचा, पता चला वो लोग उस गाँव गए, वहाँ काम हो रहा है। अब वो जो मेरा घर है साहब, तो छोटा सा 10-20 पेड़ों के आम का बाग है, उसमें से होके अंदर जाना है घर के। तो अब जैसे ही मैं अपने बाग में घुसा तो देखा इस डाल पर इतना बड़ा सांप मरा लटका हुआ है, उस डाल पर इतना बड़ा सांप मरा लटका हुआ है। हमें ये क्या कसा, ये पुरानी दीवारें जब गिराई गई तो अंदर से सारे सांप निकले। अब जो मैं अपने आंगन में पहुंचा, देखा इतने सारे अंडे रखे हुए हैं, ये काहे के हैं? सांप के। तो अब लड़कों को देखा साहब, बस्ती के गांव के वो आते हैं, वो अंडा फोड़ा उन्होंने, इतने इतने सांप के बच्चे उसमें से निकल रहे हैं, वो लकड़ियों पे यूं यूं बच्चे खेलने लगे। मैं डर गया कि साहब ये सांप मेरे घर का है, अगर कहीं इसने डस लिया तो क्या होगा। मैंने डांटना, गए बत्तली से करेगा, डस लेगा। लड़के हंसने लगे, मौली साहब को देखिए, ये सांप अभी तो इसकी आंखें नहीं खुली है, अभी तो ये अंडे से निकला है, ये क्या डसेगा। ये कौन सा सांप है जो सिस्टम की बुनियाद पर अभी इसको दिखलाई भी ढंग से नहीं देता है। लेकिन अब आइए कुरान से, जनाबे मूसा को अल्लाह ने हुक्म दिया अल्के असाक, मूसा जरा अपना डंडा फेंको, तो जैसे ही डंडा फेंका सांप वजूद में आ गया अजदा, और पैदा होते ही सारे जानवरों सारे जादूगरों को निगल गया। ये कौन सा सांप है जो इरादे इला। तो मेरे ख्याल में बजमा समझ गया कि मखलूकात की दो किस्में हैं, एक वो जो सिस्टम की बुनियाद पर वजूद में आती है, एक वो जो इरादे इलाही की बुनियाद पर वजूद में आती है। जो सिस्टम की बुनियाद पर वजूद में आती है उसमें कमाल आहिस्ता आहिस्ता आता है, लेकिन जो इरादे खुदा की बुनियाद पर चीज वजूद में आती है वो कमाल ही पर पैदा होती है। उसके लिए टाइम लिमिट, इधर वजूद में आई पूरे कमाल के साथ। समझ में आ गई ना, सलवात पर मोहम्मद वाले मोहम्मद, जल्दी से। ये एक मुकदमा हो गया, जल्दी जल्दी। दूसरा मुकदमा आइए, अल्लाह ने हमको आपको काहे के लिए पैदा किया है, इबादत के लिए। इबादत कैसे करेंगे पता है किसी को? कब कुछ नहीं यार करना क्या, सुबह को एक पीतल का लोटा ले लो, उसमें थोड़ा पानी भर लो, मशरक की तरफ रुख करके दो तीन जुमले दुआ के याद करके धीरे धीरे पानी गिरा दो सूरज की तरफ, हो गई इबादत। खबरदार, ये इबादत हमको पसंद नहीं है। तो साहब आपको पसंद नहीं है तो आप बताइए हम कैसे करें, सवाल होगा नहीं होगा? भाई आपने हमको इबादत के लिए पैदा किया, या तो छूट दीजिए कि हमारा जैसे दिल चाहे हम आपकी इबादत करेंगे, हम आपकी उपासना करेंगे। आपको पसंद नहीं है तो आप बताइए ना कैसे इबादत करें। अब वो कैसे बताए कि हम कैसे इबादत करेंगे? हम अपनी कसाफतों की बुनियाद पर उस तक जा नहीं सकते, वो अपनी लताफत की बुनियाद पर हम तक आ नहीं सकता, फिर उसकी मर्जी मालूम कैसे हो? अब यहां जरूरत है एक ऐसे मेडिएटर की, एक ऐसे मैसेंजर की, एक ऐसे पैगंबर की, एक ऐसे रसूल की, जो नूरी होने की वजह से उधर से वाबस्ता हो, जिस्म के हिसाब से हमारे जैसा लगता हो, ताकि वहां से पैगाम ले और हम तक पहुंचाए। होगा नहीं होगा? अब पैगंबर जो इस दुनिया में आए हैं वो जाती तौर पर कुछ नहीं है, ये मैं नहीं कह रहा हूं, कुरान कह रहा है वमा मुहम्मदुन, बोलिए, इल्ला रसूल, वो पर्सनल कुछ है ही नहीं, वो बस अल्लाह के नुमाइंदे और उसके रसूल है। काहे के लिए आए? ताकि उसका काम करें। हिदायत की मेन जिम्मेदारी किसकी है सर? अल्लाह की। वो या तो हिदायत करे या किसी को भेजे। अब वो तो आ नहीं सकता, तो उसने किसको भेजा? पैगंबर को।
लेकिन जिसको अपनी जगह भेजा है हर आदमी उसका काम नहीं कर सकता। ये मिसाल है, मेरा कोई मुकदमा अल्हम्दुलिल्लाह नहीं, मेरा एक मुकदमा चल रहा था, मैं पहुंचा, वकील साहब उस दिन नहीं थे, अब वो साहब बहस में लगा हुआ है। अरे मैंने कहा अब क्या करूं, एक मौलाना साहब दिख गए, मैंने कहा भाई जरा बहुत अच्छी मजलिस पढ़ते हैं आप, जरा हमारी बहस तो कर दीजिए। उनका क्या जवाब होगा, कहा देखो हम बहस बहस नहीं कर सकते, तुम्हारा वकील नहीं है, हल्का फुल्का वकील करके तारीख लेके जाओ। अम्मा की तबीयत खराब हो गई आधी रात को, डॉक्टर साहब जो हमारे हैं वो इत्तेफाक से नहीं है, एक वकील साहब के पास पहुंचे, भाई जरा सा देखिए, बाबा कोई मुकदमा है मैं देख लूंगा, चलो कोई हल्का फुल्का महल्ले का डॉक्टर उससे कोई जो है पेन किलर वगैरह लेके दे दो, सुबह हॉस्पिटल जाना। तो इसका मतलब जो किसी की जगह काम करेगा उसके उसके उसको उसके सिफात का आईनादार होना चाहिए। डॉक्टर की जगह डॉक्टर लेगा, वकील की जगह वकील लेगा, खतीब की जगह खतीब लेगा। अब ये हिदायत की मेन जिम्मेदारी है खुदा की, जब खुदा नहीं आएगा तो जो उसकी जगह काम करेगा उसको अल्लाह के सिफात का आईनादार होना चाहिए, अल्लाह के सिफात का मजहर होना चाहिए। इस डिफरेंस के साथ कि ये जितने सिफात हैं उसके अपने हैं आईने साथ, इनके पास जो है ये इनका नहीं है, वो अता करने वाला ये कबूल करने वाले। अता करने वाला बखील नहीं है, कबूल करने वाले का जर्फ तंग नहीं है, लिहाजा अगर वो साबित तो ये साबित, वो मुतकल्लिम तो ये मुतकल्लिम, वो मुरीद तो ये मुरीद। मुतकल्लिम का क्या मतलब है, यानी जिस चीज में चाहे कलाम पैदा कर देना। रसूलुल्लाह ने जो है वो दरख्त ने कलाम किया कि नहीं किया, पैगंबर के हाथों पे आके संग्रेजों ने कलाम किया कि नहीं किया। तो जो उसकी जगह काम करेगा वो उसके सिफात का मजहर होगा, आईनादार होगा, इस फर्क के साथ कि उसके ऐने जात है, यहां अता किया जा रहा है, ये कबूल कर रहे हैं। हो गई बात ना। अब रसूलुल्लाह अगर खुदा सादिक तो पैगंबर सादिक, अल्लाह मुतकल्लिम तो पैगंबर मुतकल्लिम, अल्लाह मुरीद, बोलिए पैगंबर मुरीद, पैगंबर इस दुनिया से चले गए तो हिदायत ये काम तो अभी बाकी है ना। तो अब हमको चाहिए उसी टाइप का आदमी कि जो अल्लाह के सिफात का मजहर और आईनादार हो। अब रसूलुल्लाह ने अपने बाद अली को बनाया, अली ने हसन को, हसन ने हुसैन को, वहां नहीं जाना है। लेकिन ये चीज हर जगह रहेगी कि जो पैगंबर की जगह आएगा वो अल्लाह के सिफात का मजहर और आईनादार होगा। अल्लाह की सिफात में एक सिफत क्या है उसका, बोलिए मुरीद होना। मुरीद होना यानी जिस चीज का इरादा कर ले वो चीज हो जाती है। कुरान कहता सुबहानहु इज़ा अरादा शैयन अन यकूल लहू कुन फयकून, कि वो जिस चीज का इरादा करता है कि कहे वो चीज हो जाती है। अब जब ये उसके सिफात के मजहर हैं तो ये इरादे इलाही के भी मजहर होंगे कि नहीं होंगे। इरादे इलाही के मजहर होने का क्या मतलब है, जिस चीज का इरादा कर ले कि ये हो जाए, बोलिए होगा कि नहीं होगा। कहना जरूरी नहीं है, इरादा काफी है। पता नहीं आपके जहन में है कि नहीं है, एक आदमी ने कुछ बदतमीजी की, इमाम हसन अली सलाम का जमाना था ना, सुना है, इमाम ने क्या फरमाया, कुछ दुआ पढ़ी, वो अच्छा खासा आदमी था, कोई उसने बेवजी कहा तुम्हें शर्म नहीं आती औरतों के बीच खड़ी है, सुना है नहीं सुना है? वो अच्छा खासा खड़ा था, खड़ी हो गया। ये कहां से हुआ, ये इरादे इलाही के मजहर हैं। जब ये बात समझ में आ जाएगी तब समझ में आएगा डूबा हुआ सूरज पलटता कैसे है, चांद दो टुकड़े होता कैसे है, कंकर पत्थर सोने चांदी में तब्दील होते कैसे है। तो ये दूसरा मुकदमा भी समझ में आ गया कि ये इरादे इलाही के मजहर है, जिस चीज का इरादा कर ले वो चीज मारज़े वजूद में आ जाती है। तो कितने मुकदमे हो गए जहन में आए, नंबर एक मखलूकात की दो किस्में, एक सिस्टम की बुनियाद पर और एक इरादे इलाही की बुनियाद पर। जो इरादे की बुनियाद पर चीज वजूद में आती है वो कामिल होती है। नंबर दो अहले बैत इरादे इलाही का मजहर है। तीसरा मुकदमा और मजलिस तमाम। आज थोड़ा सा जमात वालों से माफी मांग लीजिएगा, 5 मिनट पड़ेगा, सलावत पर मोहम्मद व आले मोहम्मद।
قرآن مجید, قرآن مجید جو ہمارے پاس ہے قصے کی کتاب ہے, بولیے کہانی کی کتاب ہے, رومانٹک بک ہے, لیکن داستانیں ہیں کہ نہیں ہیں قرآن میں؟ انبیاء کتنے ہیں عباس بھائی؟ 1,24,000, سب کا تذکرہ ہے قرآن میں؟ 25, ہاں 28, یہی نا. تو کرائیٹیریا کیا ہے؟ یہ لاکھ سے زیادہ پیغمبر کسی کا ذکر ہے, 25 پیغمبروں کا ذکر ہے, تو کوئی کرائیٹیریا تو ہوگا نا سر کہ کس کی داستان قرآن میں جگہ پانے کے قابل بنے گی. میں نہیں کہتا میری بات مان لیجیے, لیکن ایک بات سمجھ میں آئی ہے کہ قرآن میں انہی نبیوں کی داستان جگہ پانے کے قابل بنی ہے جو کسی نہج سے اہل بیت کی کسی عظمت کو ظاہر کر رہے ہیں. اب میرے پاس وقت نہیں ورنہ اس کی مثال دیتا میں. معمولی سی ایک سیکنڈ کے اندر مثال سن لیجئے. یوسف نے زلیخا کو ٹھیک کیا, کتنا دن لگا ٹھیک کرنے میں؟ بارہ سال 13 سال, مگر ٹھیک کر لے گئے نا. بڑے کمال کی بات ہے کہ ایسی عورت کو ایسا ٹھیک کیا کہ نکاح کے بعد یوسف بلاتے ہیں وہ مسلح نہیں چھوڑتی, اتنا چینج کیا ہے. لیکن اس چینجنگ میں کتنا ٹائم لگا سر؟ بقول عباس بھائی کے 12 سال, ہے نا. جب قرآن میں یہ واقعہ پڑھ لوگے تب اپنے امام کی عظمت کا اندازہ ہوگا کہ زلیخا کو ٹھیک کرنے میں 12 سال لگ گیا یوسف کو, بغداد کے قید خانے میں 7واں امام ہمارا ہے اور فاحشہ لائی گئی ہے, ابھی وہ قید خانے میں پہنچی ہے, ابھی سجدہ خالق میں آئے. اب اندازہ ہوگا نا آدمی کو کہ اہل بیت کیا. یہ قرآن میں اسی لیے داستانیں ہیں تاکہ ہمیں اہل بیت سمجھ میں آئے. ویسے ہی ایک قصہ ہے قرآن میں موسیٰ اور خضر کا. موسیٰ ٹاپ فورس کے پیغمبروں میں, اولو العزم صاحب کتاب صاحب شریعت. اللہ نے کہا جائیے کچھ پڑھ کے آئیے, تو کس سے پڑھنے گئے؟ نان پیغمبر سے. جناب خضر کے لیے کنفرم نہیں ہے, اختلاف ہے کہ وہ نبی تھے کہ نہیں تھے, اور اگر تھے بھی مان لینا تو صاحب کتاب نہیں تھے, اولو العزم نہیں تھے, ٹاپ فورتھ میں نہیں تھے. اگر نبی بھی تھے تو موسیٰ سے نچلی درجے کے تھے, ورنہ مشہور یہی ہے کہ نبی نہیں تھے, اللہ نے بھیج دیا. کاہے کے لیے؟ موسیٰ کو معاذ اللہ استغفر اللہ بے عزت کرنے کے لیے. اس میں دو چیزیں ہیں, ایک تو یہ کہ اللہ نے کہا آتیناہ من لدنا علما, جاؤ سیکھ لو میرے اس بندے سے جس کو میں نے اپنے پاس سے علم دیا. یہ قرآن کی آیت ہے کہ نہیں ہے؟ تاکہ یہ ثابت ہو جائے کل کو اگر کسی کو صاحب علی امام تھوڑی ہے, کہ صاحب نان پیغمبر کو بھی خدا اپنے پاس سے علم دیتا ہے. قرآن میں خضر کا تذکرہ موجود ہے جو پیغمبر نہیں ہے. دو گئے, بہت تیزی سے ختم کر دیتا ہوں. گئے صاحب اپنے آم کو آپ ساتھ رکھ لیجئے پڑھائی کا, نہیں ہو سکتا. کیوں نہیں ہو سکتا؟ کہ اس لیے کہ انک لن تستطیع معی صبرا, آپ چل نہیں پائیں گے ہمارے ساتھ. برا لگ گیا ایسا کیسا کیف تصبر والا معلوم تو حتم ہی خبرا. ارے یار کیسے صبر کر سکتے ہو جس کا تمہیں علم ہی نہیں ہے, گیان ہی نہیں ہے. انہوں نے کہا صاحب ہم کو اپنے ساتھ رکھیے تو انشاءاللہ ہم نافرمانی نہیں کریں گے, آپ ہم کو صبر کرنے والا پائیں. کہا ٹھیک ہے چلیے, بولیے گا مت. انہوں نے کہا ٹھیک ہے صاحب نہیں بولیں گے. سنا ہے نا, جیسے ہی چلے جس کشتی میں بیٹھے دوسری میں چھید کر دیا. ارے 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 خرق تعالی غرق رقا اہلا, چھید کر دیا تاکہ ڈبا دیجیے سب کو آپ. ہم نے کہا تھا نہیں چل پا, سوری سر غلطی ہو گئی نہیں بولوں گا. آگے بڑھے, وہ ایک لڑکا کوئی کھیل رہا تھا, دیکھا اس کو نکالا مار دیا قتل. ارے نفسن زکیتن بغیر نفس بلا بغیر معصوم بچے کو مارا آپ نے, عجیب کام کیا آپ نے. خضر نے کہا میں نے کہا تھا نہیں چل پاؤ گے میرے ساتھ. خضر نے نہیں نکالا موسیٰ کو, مارے غیرت کے حضرت موسیٰ نے کہا صاحب اب کی پوچھیں گے اب کی بولیں گے تو نکال دیجئے گا بس نا. کہا ٹھیک ہے چلیے. آگے بڑھے, بھوک لگی تھی کسی گاؤں میں پہنچے, استطعما کھانا مانگا, فابوا ان یضیفوہما, گاؤں والوں نے کھانا دینے سے انکار کر دیا. کوئی بات نہیں ہے, پلٹنے لگے ایک دیوار گر رہی تھی. جناب خضر نے کہا آؤ یار موسیٰ اس کو ذرا سا ٹھیک کر دیا جائے. اس وقت تو نہیں بولے, جب دیوار اٹھ گئی
तो मूसा कहने लगे लव शेत लत्तखज़त अलैहि अजरा, अगर चाहते आप तो इसकी कुछ मजदूरी ले लेते, जाकर के कहीं ढाबे पे खा लिया जाता कुछ। जनाब खिज्र ने कहा हाजा फिराक बैनी व बैनक, यू मे गो, हमारे आपके बीच जुदाई का टाइम आ गया, आप नहीं चल पाएंगे हमारे साथ, तशरीफ ले जाइए। इस पूरे किस्से को कुरान को बयान करके क्या मिल रहा है, सिवाय इसके के साहिब किताब उलुल अज़्म पैगंबर, समझ गए आप, उनकी बेइज्जती लग रही है हमको, तो और कुछ नहीं दिख रहा है। पालने वाले क्यों कहा, भी तो तुमने कहा था किस्से वही नकल किए जाएंगे जो किसी नहज से अहले बैत के जो है किसी मसले को साबित कर रहे हो। आपको इस पूरे किस्से से क्या समझ में आया, एक बात तय हुई कि चाहे नबी हो, साहिब शरीयत हो, साहिब किताब हो, उलुल आजम हो, अगर इल्म कम है तो तीन कदम से ज्यादा सब्र नहीं कर पाएगा। ये तीन मुकदमे आपके जहन में आ गए, एक मखलूक वह है जो इरादे की बेस पर पैदा होती है, अहले बैत इरादे इलाही के मजहर हैं, कुरान कहता है चाहे जितने ऊंचे हों आप, अगर आपका इल्म कम है तो ज्यादा इल्म वाले के साथ आप नहीं चल पाएंगे तीन कदम से ज्यादा। हो गई बात, खिजर का इल्म ज्यादा है या हुसैन का, बोलिए। मैंने ये रिवायत नहीं पढ़ी है कहीं, बचपना था मेरा गांव में, जब मजलिसें होती थी तो मेरे दादा मरहूम, वो भी आलिम थे मगर वो स्कूल में टीचर हो गए, गांव के पढ़ते थे, उस वक्त उन्होंने पढ़ा, बचपने में याद है, कहां से पढ़ा वो जाने, कि एक दिन मौलाए कायनात तकरीर कर रहे थे, तब तक कोई साहब आए कुछ पूछने के लिए, मौला ने इशारा किया इनसे पूछ लो, बचपना था इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का, इमाम हसन का। जब चले गए तो मौला ने कहा पता है कौन साहब आए थे पूछने, लोगों ने कहा कौन, कहा खिज्र। अब समझ में आया मूसा खिज्र के साथ तीन कदम नहीं चल पाए, हुसैन कौन है जिनसे खिज्र पूछने आए। अब इमाम हुसैन के इल्म में कोई शक है, कानून कहता है कि अगर इल्म कम है तो तीन कदम से ज्यादा चल नहीं सकते। इमाम को पता है वाकई करबला के नहीं मालूम है, बोलिए, मौलाए कायनात वाकई करबला के बारे में जानते थे नहीं जानते थे, अगर न जानते होते तो अब्बास को मांगा क्यों, तो जब पता है तो उनको यह भी पता है कि इल्म अगर कम होगा तो जब मूसा तीन कदम नहीं चल पाए तो जैनब कई कदम चलेंगी, और मूसा तो एक खिज्र के साथ थे, मेरी बेटी को दो खिज्र के साथ चलना है, रजब से लेकर 10 मुहर्रम तक एक खिज्र, 11 मुहर्रम से वापसी तक दूसरा खिज्र, अगर जैनब का इल्म कम हो जाए हुसैन से तो जब मूसा नहीं सब्र कर पाए तो जैनब का कदम चलेंगी। लिहाजा अब जरूरत ईजाद की मां है, जरूरत कहती है कि अगर जैनब को शरीक कारे हुसैन होना है तो जैनब का इल्म भी इक्वल होना चाहिए इमाम हुसैन के, और जनाब जैनब का शुमार उन 14 में है ही नहीं, कैसे होगा। अब चलिए, अहले बैत इरादे इलाही के मजहर हैं, इरादे का मतलब जो इरादा किया वो हो गया, अली को हालात पता है, जरूरत पता है, शायद अली ने इरादा किया मेरा इल्म जैनब के अंदर आए, इधर अली ने इरादा किया उधर जैनब में इल्म अली मुंतकिल हुआ। अब समझ में आया इमाम सज्जाद ने क्यों कहा, ए फूफी अम्मा आप बगैर पढ़ाई हुई आलिमा है, और अगर ये नहीं है तो आइए आप कूफे के बाजार में, जिनकी आंखें थी वो तो देख रहे हैं कि औरत बोल रही है, लेकिन जो अंधा था उसने क्या कहा, कहा कयामत आ रही है, क्यों कहा नहीं बोल रहे हैं। अब उस अंधे को कौन बताए, अली नहीं इरादे अली बोल रहा है, सलावत बर मोहम्मद व आल मोहम्मद। तो अब जो इस बुनियाद पर आलिम है गैर मुआल, फिर मैं दोहरा दूं, मैं नहीं कहता कि मैंने जो कॉन्सेप्ट पेश किया वो 100% करेक्ट है, समझ में आता है तो मानिए, नहीं समझ में आता है जोर हो फी बुकातिल इम्कान, इम्कान की झोली में डाल के चुप हो जाओ, हो सकता है कोई और तहकीक हो, कोई और नई बात कहे। ये वरना लिखा है सारे मकातिल में कि इमाम ने फरमाया फूफी अम्मा आप आलिमे गैर मुअल्लमा हैं, आप बगैर पढ़ाई हुई आलिमा हैं। मेरी समझ में यही चीज आई कि शायद मौला ने इरादा किया हो
और ज़ैनब इल्मे अली के हामिल हो गई हूं। वरना अगर ये चीज ना हो, आपके अकीदे के हिसाब से पूछ रहा हूं, अगर ये चीज ना हो, इमाम से बड़ा कोई दुनिया में है? बोलिए, चाहे वो बाप हो। हजरत अबू तालिब अलैहिस्सलाम सारी अजमतों के बावजूद उनको मौलाए कायनात की इमामत का इकरार करना पड़ेगा, नहीं करना पड़ेगा? क्या अबू तालिब सारी अजमतों के बावजूद अली के इल्म के बराबर हैं? जनाब अब्दुल्लाह सारी अजमतों के बावजूद रसूलुल्लाह के बराबर हो सकते हैं? नहीं ना। इमाम दुनिया में कोई शख्स इमाम के इक्वल हो सकता है? नहीं ना। तो जब सबसे बड़ा इमाम, तो इमाम को आम आदमी से, वो भी औरत, अगर हम आम एतबार से ट्रीट करें तो सही है इमाम का मशवरा लेना? बोलिए, इमाम का किसी आम लेडी से राय लेना, मशवरा लेना, मशवरा छोड़िए ये कहना कि मैं फूफी अम्मा से पूछ लूंगा तब जवाब दूंगा, ये सही है? जब तक आप ये ना माने हैं कि ज़ैनब आलमे गैर मुअल्लमा हैं, ज़ैनब अकीले बनी हाशिम हैं, यही वजह है कि इमाम सज्जाद से जब कहा गया कि आपको आजाद कर दिया गया, चाहे यहां रहें चाहे मदीने जाएं, अगर ज़ैनब की हैसियत आम औरत की होती, इमाम वक्त उनसे बात न करता, इमाम वक्त उनसे इजाजत न लेता, इमाम वक्त उनसे राय न लेता, और इमाम ने फरमाया मैं फूफी अम्मा से पूछ लूंगी तब। और ज़ैनब ने भी ऐसा जवाब दिया है, बेटा जब से मेरा भाई मारा गया है तब से मैं अपने भाई का मातम नहीं कर सकी, यजीद से कह दो एक मकान खाली करा दे ताकि अपने भैया का मातम कर सकूं। मालूम है कैसा जब्त किया है जनाब ज़ैनब ने? अल्लाहु अकबर। आशूर का दिन आया, इधर मां चाह रही है बेटे जाके भाई पर जान कुर्बान कर दें, इमाम है कि भांजों को जाने की इजाजत नहीं देते, खुदा खुदा करके इजाजत मिली, औन गए फिर मोहम्मद गए, या मोहम्मद गए फिर औन गए। रिवायात में है औन के लिए कि शहादत से पहले ऐसे बहादुर 10 लोगों को अकेले मारा है औन ने, खाली शहीद हो गए, वहां से लाश आ गई। दुनिया की कौन सी मां है कि जवान बेटों की लाश आए और वो आंसू न बहाए? लेकिन जनाबे और मोहम्मद की लाशें आ गई, ज़ैनब का पता ही नहीं कहां गई। एक खातून तलाश करती है, देखा है खैमे में सर सजदे में, खुदा मेरी कुर्बानी कबूल कर ले। उस बीबी ने पूछा, बीबी तुम्हारे बच्चों के जनाजे आए हैं, लाशें पे नहीं जाओगी? कम मां हूं, हो सकता है बेटों की लाश पे नजर पड़े आंख से आंसू आ जाए, मेरा भैया मेरे आंसुओं को बर्दाश्त नहीं कर सकता। इतनी मोहब्बत है भाई बहन में। वो ज़ैनब जब आई है और इमाम हुसैन की लाश की जो कल कैफियत बयान की मैंने, कैफियत देखी है, सकता होना चाहिए था नहीं होना चाहिए था, गश खाना चाहिए था नहीं खाना चाहिए था, बेहोश होना चाहिए था कि नहीं होना चाहिए था? आज तक कहीं सुना आपने कि लाश हुसैन पर आके ज़ैनब बेहोश हो गई, हाथ लगाया अल्लाहुम्मा तकब्बल मिन्ना कलील अल कुर्बान, खुदा हमारी मुख्तसर से कुर्बानी को कबूल कर ले। दिल चाहता पूछूं, बीबी अभी आप असरे आशूर से पहले बार बार रो रही थी, बेहोश हो रही, अब क्या हो गया? गश्त आना चाहिए, सकता होना चाहिए, बेहोश होना चाहिए। अजब नहीं ज़ैनब आवाज दें, अगर मैं बेहोश हो जाऊं, मैं रोने लगूं, तो रुबात को कौन समझाएगा, लैला को कौन समझाएगा, सकीना को कौन समझाएगा? बात समझे, गम कहता है बेहोश हो जाऊं, मुसीबत कहती है हाथ फेल हो जाए, जिम्मेदारी कहती है आंख से आंसू न निकलने पाए। ये मामूली चीज है साफ करने की, बर्दाश्त करती रही करती रही, यहां तक के कैदखाने शाम से आजादी मिली, आजाद हो गए वापस मदीने पहुंची। अब समझ में आएगा दुनिया में कोई भी किसी को ना पहचाने, ये मुमकिन है कि शौहर अपनी बीवी को ना पहचाने? ये पॉसिबल है सर? वो भी साल भर के अंदर, भाई 50 साल पहले झड़ गए थे, 40 साल पहले, अब दोनों बूढ़े हो गए एक दूसरे को नहीं, साल भर के अंदर ये मुमकिन है कोई अपनी बीवी को ना पहचाने?
लेकिन शायद तेरी वजह है, मुसीबत कहती है गश आ जाए, बेहोश हो जाए, जिम्मेदारी कहती है आंख से आंसू ना निकले। ये पूरा साल जब्त करते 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 इतनी तब्दीली आ गई हजरत ज़ैनब के अंदर कि रिवायत कहती है जब इमाम सज्जाद से कहा भैया फूफी अम्मा से कहो घर आ जाए, और घर जब पहुंची है इत्तेफाक से अब्दुल्ला नहीं थे, बैठ के देवड़ी पर रोना शुरू किया। अब जो कहीं से अब्दुल्ला आए, देखा कोई ज़ईफ़ा रो रही है, रुक गए, कहने लगे बीबी हमारा घर तो यूं ही तबाह हो गया है, आप कहीं जाके और रो लीजिए। सर उठाया, फरमाया अब्दुल्ला अब ये वक्त आ गया है कि तुमने भी नहीं पहचाना है, अब जो अब्दुल्ला ने पहचाना इस सब एहतराम के साथ लेके आए। पूरे रास्ते आंसू से लेकर के अपने बेटों को पही नहीं याद किया, लेकिन जैसे ही हुजरे में आई और मोहम्मद का बिस्तर देखा, उनके मुसल्ले देखे, अब करबला का रुख किया, ए मेरे बच्चों अब तुम्हारे इन मुसल्लों पर कौन नमाज पढ़े। وسيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلبون انا لله وانا اليه راجعون। खुदा हमारी इस अज़ा को कबूल फरमा, मज़ीद अज़ाए अहले बैत की तौफीक करामत फरमा। देखिए सबसे सख्त मंजिल इंसान के लिए कब्र का पहला दिन होता है, सबसे सख्त, और उस वक्त इंसान उम्मीदवार होता है कि हमारे चाहने वाले हमको कुछ तोहफा दे दें ताकि यहाँ हमको कुछ राहत हो जाए। बहुत से लोगों ने नमाज वहशत वगैरह पढ़ी, अल्लाह उनको अज्र दे, अल्लाह उसका फ़ायदा भी मरने वाले को पहुँचाएगा। उठते रहिए जाते रहिए, लेकिन आज जिसको दफन करके आए हैं आप, नाम आप बेहतर जानते हैं, उसकी नीयत से एक बार सूरह हम्द तौहीद की तिलावत करके शब अव्वल कब्र है राहत हो जाएगी, ईसाले सवाब करते चले जाइए।